अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हमारे पास हवावी का मोबाइल आया है, जिसका प्रॉब्लम है कि ये चार्ज नहीं कर रहा। अभी हम इसका फॉल्ट चेक करेंगे कि इसमें मसला क्या है, चार्जिंग क्यों नहीं कर रहा है। वैसे तो मुझे इसका चार्जिंग जैक ख़राब लग रहा है। इसका सबसे पहले हम चार्जिंग जैक रिप्लेस करके देखेंगे, तो इंशाल्लाह इससे हमारा मसला हल हो जाना चाहिए। जल्दी जल्दी से अपन इसको खोल लेते हैं ताकि आप लोगों और टाइम वेस्ट नहीं हो। और आप लोग सुनाएं, आप लोगों की तबीयत कैसी है। आप लोग तो कोई कमेंट्स वगैरह नहीं करते हैं, कोई सलाम दुआ ही नहीं करते हैं कुछ। शायद आप लोग हमसे मोहब्बत नहीं करते। ठीक कह रहा हूँ ना दोस्तों। हाल वाल भी पूछ लेता है कि भाई फिरोज़ भाई कैसे हैं, आप ठीक ठाक हैं, और हमें पता चलेगा हमारे दोस्त कौन कौन से हमारे साथ हैं। हमारे यूट्यूब की जो हमारे फ्रेंड्स हैं कौन कौन है। वो चार दिन की ज़िंदगी दोस्तों ऐसे ही गुजर जानी है। क्यों, ठीक कह रहा हूँ ना। देखते हैं अब हमसे कौन कौन मोहब्बत करता है। एक दूसरे ताल्लुकात होना चाहिए। कोई प्रॉब्लम है आप मुझे बताएं, मैं हल करने की कोशिश करूँगा। कोई मुझे प्रॉब्लम आती है मैं आपसे पूछ लूँगा, एक दूसरे डिस्कस कर लेंगे। सेट खोल लिया हमने। अब इसका बैटरी कनेक्टर सबसे पहले रिमूव करते हैं। ठीक है, इस चेक को रिमूव करते हैं ताकि हमारा वो चार्जिंग की फ्लेक्सी है ये इसको बिल्कुल फ्री करना है। ये इसका एंटीना है, इसको फ्री करते हैं। और चार्जिंग की स्लॉट है, ये रिंगर की स्लॉट निकाल लेते हैं हम। ये रिंगर की स्लॉट निकाल लिया, ये चार्जिंग की स्लॉट। दोस्तों ये निकाल लिया हमने चार्जिंग की स्लॉट। इसका चार्जिंग जैक की आप हालत देखें। देखा दोस्तों चार्जिंग जैक की हालत कैसी हो रही है, बिल्कुल ख़त्म हो रही है। हालांकि सेट खोला नहीं था, लेकिन ये कि बाहर से ही इसकी हालत ऐसी लग रही थी कि चार्जिंग जैक का टाइम कवर हो गया। अब ये बोल रहा है कि भाई मुझे चेंज छोड़ दो, मेरी जगह कोई नया बंदा ले आओ ताकि वो इस मोबाइल को चार्ज करता रहे। नहीं, चार्जिंग जैक बेचारा कब तक चलेगा। रात दिन बेचारे को चार्ज पे इधर चार्ज उधर चार्ज, दुकान पे चार्ज, बाहर चार्ज, कभी ये वाली पिन उसके अंदर, कभी वाली पिन उसके अंदर। नहीं दोस्तों, ये ख़त्म हो जाता है। फिलहाल हम इसका चार्जिंग जैक चेंज करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। और वही मुसलसल जैसे हम करते हैं चार्जिंग जैक चेंज विदाउट हॉट गन, बगैर हॉट गन के इसको हम हीट करेंगे। चारों तरफ इसको शॉर्ट करेंगे। यहाँ से हीट कर लिया हमने इसको, यहाँ से हीट कर लिया, यहाँ से हीट करा। अब इसको पीछे से हीट करेंगे। इसको यहाँ से चिमटी से पकड़ के हीट करते रहेंगे, ये प्यार से बाहर आ जाएगा। ये हिलने लग गया है दोस्तों। ये लिखला ये छक्का मार दिया हमने, ये निकल गया।
इतने प्यार से लिख रहा है ये तो मुन्ना हमारा। ठीक है दोस्तों, कोई प्रिंट डैमेज नहीं है, कोई कुछ नहीं है, बिल्कुल ओके की रिपोर्ट है। इसके हम थोड़ी सी सर्विस कर लेते हैं। ठीक है दोस्तों, बिल्कुल ओके के रिपोर्ट पे लिख रहा है। अगर कोई प्रिंट डैमेज करे, इसमें चार्जिंग का जैक लगाते हैं दूसरा। ये हमारे पास चार्जिंग के जैक्स पड़े हुए हैं अलग अलग तरह के। इसमें जो जैक आएगा वह आएगा तो मिल गया, ये रहा। ये जैक इसमें लगेगा। इसका हम जैक चेंज करते हैं जल्दी जल्दी से, फिर नमाज का टाइम होने वाला है। इसके पैंट्स हम सीधे कर लेंगे। इसके पैंट हमने सीधा कर लिया। ये आ गया। और चार्जिंग जैक के पैंट को रिशोल्ड करेंगे दफ़ा। रिशोल्ड कर लिए। अच्छा, ज़्यादा देर तक रिशोल्ड नहीं करना, बस हल्का सा इसको रिशोल्ड करना है। ज़्यादा देर तक करेंगे तो आपका चार्जिंग जैक ख़राब हो जाएगा। इसको थोड़ा सा बरोदा डाल लें ताकि हमारे सही लग सके। हेलो भाई, इसकी एक टांग पे लगा दिया, दूसरी टांग पे हम टांके लगाते हैं। ये दूसरी टांग पे भी लग गया। हो गया। इसके बाद इसको हम टांगों के थोड़ा सा ऊपर यहाँ से मजबूत देता है कि इसके घुटने मजबूत हो जाए। इस टांग का भी घुटना मजबूत कर देते हैं अपन। ये भी घुटना मजबूत हो गया। अब इसकी उंगलियों पे जो है शोल्डरिंग कर देते हैं ताकि ये चल सके आराम से। तो दोस्तों, इसकी हमने सारी उंगलियां भी जो है शोल्ड कर दी हैं। मौलाना इसको तो बनाते जल्दी, एक कर रहा काम, एक नहीं कर रहा। भाई जल्दी नहीं बनेगा, थोड़ा टाइम लगेगा। टाइम तो लगेगा, ऐसा नहीं कर यार, मेरे को जाना है। वो सदर बुश ने बुलाया। सदर बुश ने बुलाया? कह रहा है मौलाना तो बोल के आओ, मेरे पास आओ सब सारे मौलाना। अच्छा, हम क्या तो वो इल्ज़ाम लगाने हमारी औरतें नंगी नंगी फिरती हैं। अच्छा, जाओ मौलाना तुम्हें बुला रहा है अमेरिका वाले। अरे हम नहीं जा रहे थे। अरे चेक तो कर लो। एक मिनट सर, एक मिनट। ठीक है, आवाज़ भी शुरू हो गई है। वो कह रहा है कि बैटरी का मसला है। बैटरी का मसला है? बैटरी तो इसकी नहीं होगी भाई, ये वाला नहीं चल रहा है। देख लो, एक नहीं चल रहा। बैटरी इसकी नहीं होगी सर जी।
ट्रैक्टर तो दोनों में ही है, टोटो दोनों में आवाज़ नहीं दे रहे, गाने नहीं आ रहा कोई भी। छोड़ना पड़ेगा, खोल के चेक करना पड़ेगा इसको भी। कि खुलेगा कहाँ से? हम्म हम्म? हम्म कब तक चेक कराओगे? तकरीबन 9-10 बजे तक मालूम कर लें। डेट छोड़ जाऊँ? छोड़ें भाई, नहीं छोड़ेंगे, नहीं छोड़ें भाई, इमरजेंसी केस थोड़ी है कोई। मैं अभी अपने दोस्तों के साथ बैठा हूँ, अभी मेरे दोस्त मेरी वीडियो देख रहे हैं, तो मैं छोड़ दूँ और दूसरे कामों में लग जाऊँ, ये हो नहीं सकता। अपने दोस्तों सही किया ना मैंने? ये देखिए दोस्तों, आपको दोबारा चेक करा दूँ चार्जिंग। ये चार्ज पर आ गया, वो परसेंटेज शो करा दे, हमारा काम मुकम्मल हो गया। ठीक है दोस्तों, फिर परसेंटेज इसने शो करा दिए। इसका मॉडल है Huawei L21। ठीक है दोस्तों, नोट कर लें। ऐसा कोई मसला हो आपके पास चार्जिंग नहीं कर रहा, तो सबसे पहले आप चार्जिंग जैक वॉश करके देखें, नहीं होता है आप चार्जिंग जैक चेंज कर दें। ठीक है दोस्तों, अपना बहुत ख्याल रखिएगा और हमारे साथ रहने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और अपने भाई फिरोज़ को दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।